शौच के समय ये 6 गलतियाँ भूल कर भी ना करें। नंबर 1, सुबह उठते ही टूथपेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि टूथपेस्ट करने से मुंह में लार बनना अचानक से कम हो जाता है। इतना ही नहीं, ये पूरे शरीर की क्रियाओं को प्रभावित करता है। दरअसल लार नहीं बनने से आपके शरीर में कई तरह की गंभीर रोग हो सकते हैं, जिसमें मुंह का कैंसर शामिल है। नंबर 2, आजकल युवाओं में चाय पीकर शौच जाना एक फैशन सा बन गया है। ऐसा करना बिल्कुल गलत आदत है, क्योंकि सुबह सूर्योदय होते ही हमारे शरीर में एसिड की अधिकता बढ़ना शुरू हो जाती है, जिसको संतुलित बनाए रखने के लिए क्षार की आवश्यकता होती है। वहीं चाय पीने से शरीर में एसिड तेजी से बढ़ जाता है, जो शरीर का तापमान बढ़ा देता है, जिसकी वजह से पेट खराब होने की नौबत तक आ जाती है। नंबर 3, बहुत लोगों को देखा गया है कि फ्रेश होने के लिए जाते हैं तो 2 से 3 मिनट्स में ही बाहर निकल जाते हैं, जिसके कारण दिन में कई बार शौच के लिए जाना पड़ता है और पेट पूरी तरह से साफ नहीं हो पाता। हो सकता है कि कब्जियत के कारण ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ता है। दोनों ही स्थितियां स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। जबरदस्ती शौच के लिए ना बैठे, अगर ऐसी परेशानी है तो शीघ्र इलाज करवाएं। नंबर 4, अपने मल त्याग करते समय व्यक्ति को कभी जोर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि जोर लगाने से बड़ी आंत और मलाशय पर अधिक दबाव पड़ता है, जिससे आपकी बड़ी आंत और मलाशय में सूजन और घाव हो जाते हैं। पाचन तंत्र संबंधित कई गंभीर बीमारी हो सकती है, जिसमें बवासीर और बगंदर प्रमुख है, इसलिए पानी पीकर सौ जाने की आदत डालें। ऐसा करने से मल त्याग में कोई परेशानी नहीं होगी। नंबर 5, अक्सर देखा जाता है कि लोग शौच करते समय शौचालय में तंबाकू खाकर थूक देते हैं, जो कि सेहत के लिए ठीक नहीं होता। ऐसा करने से दूसरे लोगों को अपना मुंह बंद करके शौच करना पड़ता है। अगर मुंह बंद करके शौच किया जाए तो कई तरह की बीमारियों से ग्रसित होने का खतरा बढ़ जाता है। नंबर 6, लोगों को प्रेशर आने पर शौच को बिल्कुल नहीं रोकना चाहिए, यह कब्ज का कारण भी बन सकता है। इसके अलावा शरीर में कई तरह के रोग उत्पन्न हो सकते हैं। शौच आने के बाद अपने हाथों को अच्छी तरह से हैंड वॉश से धो लें, नहीं तो मल का अंश हाथ में रह सकता है। उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड फॉलो कीजिएगा। बाय बाय।